एक पिता का घर तूफान में टूट गया था और अब वह अपने 4 बच्चों के लिए एक नया घर बनाने की कोशिश कर रहा था। पिता के कपड़े भीग गए थे और उसके बाल भी भीग गए थे, लेकिन उसने हार नहीं मानी। वह अपने बच्चों के लिए एक सुरक्षित और सूखा घर बनाने के लिए दृढ़ था। पिता ने लकड़ियाँ इकट्ठा की और उन्हें एक साथ जोड़कर एक मजबूत घर बनाने लगा। उसके हाथ भीग गए थे और उसकी पीठ दर्द कर रही थी, लेकिन उसने अपने बच्चों के लिए काम करना जारी रखा। कुछ समय बाद पिता का नया घर तैयार हो गया। वह अपने बच्चों को लेकर उस घर में गया और उन्हें सुरक्षित और सूखे में रखा। पिता के बच्चे अपने पिता की बहादुरी और मेहनत से बहुत खुश थे। वे अपने नए घर में खुशी से खेलने लगे। दोस्तों, पिता की मेहनत के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें।